यदि दोस्तों आप भी खांसी से परेशान हैं, अंग्रेज़ी दवाइयाँ खा खा कर थक चुके हैं, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों वीडियो आखिर तक देखें। आखिर मैं बताऊंगा कि सौंफ के साथ क्या मिलाकर खाएं कि खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं नुस्खा। दोस्तों आपको सौंफ लेनी है 10 ग्राम और मशतगी लेनी है 10 ग्राम। दोनों को अलग अलग कूट पीस लें और एक पाउडर बना लें। दोनों को आपस में मिलाकर एक डिब्बे में इसको सुरक्षित रख लें और 3-3 ग्राम सुबह शाम इसका इस्तेमाल करें। आपकी खांसी जड़ से हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी।